हनुमान जी की इस मूर्ति से राम का नाम सुनाई देता है। और तो और ये मूर्ति सांस भी लेती है। ये मंदिर उत्तर प्रदेश के इटावा शहर में स्थित है। इस मंदिर के भक्तों का कहना है कि आप हनुमान जी की सांसों की आवाज भी सुन सकते हैं। इस मूर्ति के मुंह में जितना भी लड्डू डालो वह लड्डू कहाँ गायब हो जाता है, आपको ये पता ही नहीं चलता है। पुजारी बताते हैं कि आज से लगभग 300 साल पहले इस जगह पर एक राजा था और उस राजा को साक्षात हनुमान जी ने सपने में दर्शन भी दिए थे और बोला था कि उस स्थान पर मेरी प्रतिमा नीचे दबी हुई है, उसे निकालकर वहां मंदिर का निर्माण कराया जाए। जिसके बाद राजा ने उस जगह की खुदाई करवाई और वहां से बजरंग बली की प्रतिमा निकली। जिसके बाद राजा ने उसी जगह पर एक छोटा सा मंदिर बनवाया और खास बात यह है कि हनुमान जी की मूर्ति लेटी हुई है, जो शायद देश के किसी और मंदिर में नहीं है। पिलुआ महावीर मंदिर के रहस्य पर आज तक वैज्ञानिक भी कोई ठोस हल नहीं ढूंढ पाए हैं। क्या आपको इसके पहले इस मंदिर के बारे में पता था? हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और जय हनुमान जरूर बोलिएगा।